मेरे पुलिस पापा चलो, मैं तुम्हें लेने आ गया। ठीक है, जल्दी चलते हैं। मेरे किसान पापा, मैं भी आपको लेने आ गया। ठीक है बेटा, चल जल्दी से। मेरे डॉक्टर पापा चलो, हम भी हॉस्पिटल चलते हैं। हाँ चल चलते हैं। मेरे चोर पापा चलो, मैं तुम्हें भी चुपके से ले चलता हूँ। लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट पे आई लव पापा लिख दो। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो। मेरे चोर बेटे जल्दी से चल, नहीं तो पुलिस आ जाएगी। तुम दोनों चोर बेटे पकड़े गए। अगर आप भी चोर नहीं हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दो।